you everybody, namaskar. On behalf of Indic Academy, I would like to say we are extremely sorry that the arrangements are not very comfortable, but we are also extremely happy because Indic Academy organizes almost 3 to 4, sometimes 5 book launches almost every month, and in last 1 year they have done 150 book launches. Wow. Nobody in 70 years of independent India has ever done this kind of service without expecting anything in return. And I have been told whenever book launches are there, ek to logon ko maar maar ke lana padta hai, and most of the people who are there are your family members and friends who have just come and yawning. So it's a very good sight to see so many people. Yesterday I was in Pune and I was told never in the history of Pune so many people came for the book launch. Because somewhere I believe this is not just a book, it's not my story. Somewhere it's a story of every Indian. Especially all those middle class, small town Indians. Some people who are here from Breach Candy may feel bad, but I'm going to say a few things which are not going to be very comfortable. So thank you everybody. Thank you Sandeep, thank you Jaggi. Jaggi is a rock star of journalism. And you must have heard that a lot of people call journalists prostitutes and media traders. But it's a curse on this country because of 5 or 7 people's corruption. Those 7, 8, 10 lakh hard-working journalists, all those who are standing there, which one of them you think is corrupt here? They work in scorching heat, in impossible situations, conditions. But whatever we know about this world today is because of them. So we should, I think, get rid of this habit of always blaming journalists for everything. There are some great journalists like Jaggi, who work, you'll find him writing an article, standing like this, at the airport, at a taxi stand, in the bus. He's always writing, and he's writing good things. Mr. Anupam Kher has, of course, he's one of the best actors we have seen in this 100 years of cinema in this country. But there is something which I want to tell you about Mr. Kher. I came to film industry just by accident. I never planned it. I was in advertising, very comfortable, and earning definitely more money than what I'm earning now. But then film happened. Films happened. Television happened, actually, not films. I was making ad films. And Mr. Kher was the first person who gave me a job in Bombay. And without even asking me anything, he was in a gym. I met him, and he said, "Mere saath car mein chalo." He's also an early riser. And I was in the car, and he said, "I joined his company." And what happened after that, there is a lot of that is in the book, my relationship with him. In 2010, I was doing a workshop called I Am Buddha, how to make creative thinking for global leadership in one of the 10 best business institutes called Indian School of Business in Hyderabad. Some students said that, "Sir, we have to do a CSR project, corporate social responsibility project. So we want to make a film on NAXALS." I said, "NAXALS? I was from Bollywood. I mean, why NAXALS? These kind of films never work." They said, "No, you want to make a short film, a documentary." And so I said, "Who will pay for it?" And generally in ISB, they are rich boys because they have to work for a couple of years, then they come to join. So they start with good salaries. They said, "We are going to put in our own money. We'll put 20,000 each. Like that, 10 students will make 2 lakhs and we'll make this documentary." So I said, "You are going to be the future CEOs of the world and you are going to put in your money. Is this the kind of India you want to build? Go and take some money, make a feature film, go to the masses and make some money out of it." And in no time, they said, "Sir, we got the money." And they got very small amount of money, some 1.5 crores or so. Now the problem. Bhai saab, oh dadaji. Baitho na yaar. Maine bola nahi abhi. Awesome, sir. हाँ हाँ अच्छा इसके बाद आप लोगों को एक क्या प्रॉब्लम उनने रिक्वेस्ट नहीं बोलिए बोलिए सर मेरे मैं तो वैसे ही डिमोरलाइज हो गया उनके जाने से ।
एक बात योगिनी आज रिमाइंडेड मी सो आई एम जस्ट टेकिंग योगिनी जी ने बोला मैं आपको एक बात बता दूं दिस व्हेन दिस फिल्म केम लॉट ऑफ पीपल refused to give it even one star. They said this film doesn't even deserve any star. It's a propaganda and all those kind of thing. Huffington Post, somebody wrote that. And 2016, when the year ends, and they make a list of 10 best films, you'll be surprised. The first film was Dangal, and the second was Buddha in a Temple. We sent this book to some of the, there are three or four big publishing, send it to everybody. All of them rejected this book. One of them wrote saying that yes, Vivek may be a good filmmaker, but who is interested in reading his personal account? So, book came. Within 3 days, it touched number one bestseller in politics category, which is still it is there. मुझे शुरू में थोड़ा problem था रविश कुमार और शशि थरूर की book आ गई थी, but now we are number one. Overall, all the books on Amazon anywhere in the world, it's at number 22. For a new author to even cross top 1,000 is impossible. This is unprecedented. This is in top 5 mover shakers on Amazon. And this has, within 3 or 4 days, it went for second reprint. And before the second reprint could come, the demand was so high that today it's in the 4th reprint. Oh, wow. And within 10 days, and this all happened in 10 days, we don't even have books to sell outside. Seriously. And there is a major crisis because the publishers thought, ठीक है थोड़ी बहुत किताबें हैं कुछ लोग जो हैं वो खरीदेंगे सो इट हैज बिकम अ मूवमेंट सो थैंक्स फॉर दैट आफ्टर दिस देयर विल बी वन बुक व्हिच ऑल ऑफ अस विल साइन हु आर ऑन द स्टेज एंड दैट विल ऑक्शन एनीबॉडी हू वांट्स टू टेक दैट ऑक्शन नॉट बिकॉज वी वांट टू मेक एनी मनी गरुड़ा इज अ एनजीओ आई एम बुद्धा इज अ एनजीओ एंड इंडियन अकेडमी इज एनजीओ एंड दीज आर नॉट द एनजीओज विच रन ऑन फंडिंग दीज आर द एनजीओज वेयर ऑल ऑफ अस आर पुटिंग अवर ओन मनी for a certain cause. The cause is, if this book doesn't work, nobody will ever write a book like this. So please, there are not many books, but you can order on Amazon. Normally it takes 1 day. For next 10 days, it's going to take some 3 days, 4 days, because the books are still in publishing. So thank you for your cooperation. Thank you, Vivekji, for sharing your thoughts, what went behind in writing this book. Definitely, it's an inspiration for each and every one of us. And now, I would like to invite Anupam Kherji, who's come. Not here, maybe he can sit and do that. मेरे chief guest तो आज ये हैं. You know, life is full of surprises. And pleasant surprises, not that I'm taking anybody. कि कितने intelligent लोग बैठे हैं मेरे अलावा मतलब कितना अच्छा बोले आप और विवेक मैंने बहुत साल आपके हाथ काम किया मगर इतना अच्छा और इतनी clarity of thought है आपकी it's really fantastic. What an educative session it was you talked but मैं तो आज समझा अर्बन नेक्सल के बारे में That's a fact. I come from a small town, now it is a huge town, from a lower middle class. Mera desh mujhse 8 saal bada hai. Main jis 55 mein born hua tha, Hindustan 47 mein azad hua tha, toh main hamesha India ko apna bada bhai samajh ke chalta raha. It's a fact. That's how I lived. Aur mujhe bahut saalon tak pata hi nahi chala ki desh mein या जिंदगी में ईमानदारी के अलावा कोई और चीज़ भी होनी चाहिए बिकॉज वी वर वेरी पुअर वी वर माई फादर वॉज अर्निंग 90 रुपीज़ पर मंथ एंड वी वर 14 इन वन फैमिली दादा चाचा वगैरह एंड वी वर हैप्पी दैट वॉज द मोस्ट अमेजिंग थिंग एंड वंस आई आस्क माई ग्रैंड फादर आई सेड वी आर वेरी पुअर वाई आर वी हैप्पी His answer was phenomenal. He said, when you are very poor, the cheapest luxury is happiness. तो मुझे समझ में नहीं आया कि लोग अलग तरह की भी सोचते हैं जो हमारे स्कूल की प्रेयर थी सारे जहाँ से अच्छा हिंदुस्तान हमारा मतलब 8 साल हुए थे आज़ाद हुए को मगर प्रेयर ये थी सो मुझे लगता था और जितने भी आसपास रहने वाले थे वो कोई क्लर्क था कोई हेड क्लर्क था So society and neighborhood was the same kind of economic structure
ये तो अभी इकोनॉमिक स्ट्रक्चर वर्ड्स वगैरह मैं अब इस्तेमाल करता हूँ, तब तो सब लोग मतलब डीएवी स्कूल में पढ़ा था मैं, हिंदी मीडियम स्कूल में, आई वेंट टू अ स्कूल वेयर एबीसीडी वर टॉट इन फिफ्थ स्टैंडर्ड, मतलब द फर्स्ट टाइम आई स्पोक इन इंग्लिश वॉज इन बॉम्बे आफ्टर आई केम हेयर टू बिकम एन एक्टर. सो फॉर मी लाइफ वॉज वेरी सिंपल एंड एवरीथिंग वॉज, बट मुझे तो ये सिखाया गया है. सो मुझे कोई भी चीज़ सरप्राइजिंग नहीं लगती थी. आई रैन अवे फ्रॉम होम स्टीलिंग 100 rupees फ्रॉम माई मदर्स टेम्पल टू गिव एन ऑडिशन फॉर माई एक्टिंग क्लास, गॉट कॉट, गॉट स्लैप्ड अराउंड. मेरे नॉर्मल फादर थे, नॉर्मल मदर थे, मदर बहुत मारती थी बात बात पे. पढ़ाई लिखाई में बिल्कुल बकवास, मैंने जिंदगी में कभी 38% मार्क्स से ज़्यादा नहीं लिए, कभी भी नहीं. मतलब आई वॉज नेवर ग्रेट इन स्पोर्ट्स ऑल्सो, आई वॉज सो स्लो दैट वंस माई पी टी टीचर saw me running, he said, even if you run alone, you will come second. There was nothing extraordinary about me. So when you call me as a major guest today in a book launch, I feel very impressed with myself. So I have a greatest quality, which is, I personally feel, which is a sense of wonder about life. So every time something like this happens, and I feel everybody who is sitting here has 100% got more than 38% marks. ये तो 90 से कोई नहीं. मैं तो आज पागल हो जाता हूँ. 99% पागल हैं क्या? 99% marks लेने आए. मतलब parents भी मतलब बेवकूफ हैं और बच्चे भी बेवकूफ हैं. 99% marks. But my father celebrated my failures and my mediocrity because उनको पता ही नहीं था कि शायद intelligent क्या बना, मेरा बेटा clerk बनेगा जो भी बनेगा. It's only when as life unfolded itself, I suddenly discovered that there are other kinds of people also, जो बेईमानी में विश्वास करते हैं, जो चालाकी में विश्वास करते हैं. तो मेरी स्लेट जो थी वो सफ़ेद थी या काली थी, बिल्कुल साफ थी. तो धीरे धीरे उस पर इम्प्रेशन चेंज होते चले गए. When I first went to National School of Drama, that was the first time I encountered that students are different kinds of people also. We had our department of drama, means drama school ke jo hamare director the, Mr. Alkazi, is finest teacher of actors in acting or drama in the world, according to me. Angrezi mein baat karte the aur suit pehante the. Aur padhe likhe aise the, unko dekh ke lagta tha, hey bhagwan, parmatma khud acting sikhane aa gaye. Unke khilaf jab pehli baar, main third year mein tha, hadtaal hui, I was shocked. क्यों? कि ये अंग्रेजी में बात करते हैं, पढ़े लिखे हैं, ऑटोक्रेटिक हैं और हमारे को ड्रामा स्कूल में पंचुअल होने को बोलते हैं, हैं? और हमको हमारे को बास्केटबॉल नहीं बॉल नहीं खेलने देते हैं, हमको रिक्रिएशन के लिए सैटरडे संडे को छुट्टी नहीं मिलती. मैं सोचता था कि ये 24 घंटे कम है पढ़ने के लिए, 24 घंटे एक्टिंग सीखने के लिए कम है, 7 दिन कम पढ़ते हैं हफ्ते में, 365 दिन कम पढ़ते हैं साल में. आई वॉन्ट टू बी इन द लाइब्रेरी, आई वॉन्ट टू कॉन्स्टेंटली, एंड देर इज़ अ मेजॉरिटी ऑफ ग्रुप पीपल हु आर सेइंग अलकाजी साहब को निकालो बिकॉज ये जो है इन्होंने डिक्टेटरशिप करा चला रखी है ड्रामा स्कूल में. दैट वॉज द माई फर्स्ट एनकाउंटर दैट देर कैन बी अ डिफरेंट परस्पेक्टिव अबाउट लाइफ ऑल्सो. There's a different narrative about life also. And Mr. Alkazi was standing there alone, aur hum 8 student the. All 8 of us are very successful today. All those people who went on a hartal have nothing to do in life. Nothing. Wo bas nare lagate reh gaye. Aur wo Mr. Alkazi wahan par khade hain aur ye it's like मेरे स्कूल के लोग अगर मेरे खिलाफ आज हड़ताल करें तो आई विल बी शॉक. तो उनके लिए कितनी ह्यूमिलेशन, उन्होंने अपनी ज़िंदगी के, बॉम्बे से गए थे, बॉम्बे में थिएटर करते थे, उन्होंने अपनी ज़िंदगी के, उन्होंने नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा ज्वाइन एस्टेब्लिश किया था, 35 साल उन्होंने दिए थे अपनी लाइफ के, और आज उन्हीं के स्कूल के स्टूडेंट उनको बोल रहे थे ऐसे थोड़ा चलता है स्कूल, ये नहीं होता यहाँ पर, डेमोक्रेसी नहीं है यहाँ पर हमको अंग्रेजी में बात करनी है, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन नहीं है. हाँ नहीं, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन मुझे समझ नहीं आएगी, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन आज तक नहीं मुझे समझ में क्या होता है हमारे देश में आज जिसका. तो दैट वॉज द फर्स्ट एनकाउंटर
दूसरी तो मतलब डराया गया उनको. तो मैंने कहा कि मैं तो मिस्टर अलकाजी के साथ हूँ बिकॉज ये मेरे गुरु और इन्होंने मुझे, मैंने जो भी सीखा इनसे सीखा है. तो बोल दिया, वर्ड पड़ गया, चमचा है ये सारा चमचा है. बट आई नेवर, माई अपब्रिंगिंग वॉज दैट दैट नो आई एम जस्ट बिलीविंग दैट वॉट माई टीचर टॉट मी. देन वेन आई केम टू बॉम्बे, क्योंकि मुझे अंग्रेज़ी बोलनी नहीं आती थी और मैं अंग्रेज़ी लिख लेता था और अंग्रेज़ी मैं पढ़ लेता था मगर बोलता नहीं था, तो मेरे को कोई सीरियसली लेता ही नहीं था, खासकर ये फिल्म के क्राउड में. कि मैं सोचता था मैं इनसे ज़्यादा अच्छा जानता हूँ मगर मैं एक्सप्रेस नहीं कर पाता. तो आई वॉज मेड टू फील स्मॉलर बिकॉज आई कुड नॉट कम्युनिकेट इन इंग्लिश. अगेन माई अपब्रिंगिंग वॉज दैट देयर इज नथिंग फील स्मॉलर, हम हिंदी में सारे बात करते हैं, क्या फ़र्क पड़ता है. बट देर वॉज अ ग्रुप ऑफ पीपल हु मेड मी फील स्मॉलर बिकॉज आई कुड नॉट कम्युनिकेट इन अ लैंग्वेज विच दे थॉट मेक्स यू फील सुपीरियर. सो देर इज अ कॉन्स्टेंट एफर्ट विच विल पीपल विल मेक यू फील स्मॉलर. Not, and if you think that you need to feel smaller, then you will feel smaller. But they will, as you said very correctly, they will confuse you. क्या अंग्रेजी बोलनी ज़रूरी है? तो मेरे एक चाचा जी, पहली हमारे जो चाचा जी एक ही थे ग्रेजुएट हमारे पूरे खानदान में, मतलब उनको मैंने चिट्ठी लिखी और उनको मैंने कहा कि मेरे को अंग्रेज़ी बोलना ज़रूरी है मेरे लिए. तो उन्होंने कहा बेटा किसी भी लैंग्वेज को सीखने के लिए बोलना शुरू कर दो. तो मैंने डिसाइड किया जब मैं स्ट्रगलिंग एक्टर था बॉम्बे में कि 4 बजे से लेकर 6 बजे तक मैं सिर्फ अंग्रेजी में बात करूंगा. मेरे सारे दोस्त 4 से 6 तक भाग जाते थे मेरे पास, आ गया अभी अंग्रेजी में बात करेगा. मैं चाहे सब्जी वाले से बात करनी है, चाहे किसी आईएएस ऑफिसर का बात करनी है, चाहे किसी अनपढ़ डायरेक्टर प्रोड्यूसर से बात करनी है, आई विल ओनली स्पीक इन इंग्लिश माई फ्रेंड. सो वो भी मैंने कर लिया बिकॉज मेरा पर्पज था कि मैं इनको अपने आप को छोटा महसूस नहीं कराने दूंगा. देन आई सेड काम नहीं मिला, तीन साल तक काम नहीं था. आई हैड टू स्लीप ऑन द प्लेटफॉर्म, आई वॉज स्लीपिंग ऑन द बीच, आई वॉज देर वॉज नो वर्क कमिंग अप, आई हैड फिनिश्ड माई एग्जॉस्टेड माई वॉट एवर मनी आई हैड अर्नड. और मेरे फादर को तो पैसे देने की उनको हिम्मत नहीं थी. आई ऑल्सो लुक्ड एट लाइफ फ्रॉम अ कॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू. माई फर्स्ट लैंडलेडी वॉज अ धोबन, उनके एक छोटी सी कोई 10x8 का दुकान उनके घर था. तो बेडरूम में जो था हमारा था वो हम सोते थे 4 लड़के स्टूडेंट्स, और एक किचन जो था वो पर्दे से अलग होता था उस तरफ उसके बच्चे सोते थे. तो मैंने उसको बोला कि मेरे को एड्रेस दे दो यहाँ का, मेरे को अपने फादर को एड्रेस भेजना है. जब उन्होंने मुझे, उसके बेटे ने जो पढ़ा लिखा नहीं था उसने कुछ लिख के दिया कि ये मेरा एड्रेस है, जब मैंने एड्रेस देखा तो मैं ज़ोर से मुस्कराया. उसमें क्या एड्रेस था? अनुपम खेर 2x15 खेरवाड़ी खेर नगर खेर रोड बैंड्रा ईस्ट. भाई साहब अब देखिए दिस इज व्हाट लाइफ इज अबाउट. इनको मैंने जिंदगी भर के लिए एक स्टोरी दे दी कि अनुपम खेर ने मेरे को रोका. ये अपने बच्चों को बताएंगे, इनके बच्चों को बताएंगे, उनके बच्चे उनको बताएंगे. This is a smart marketing step work that I have done. So, मेरा कहने का मतलब यह है कि constantly people like these will try to make you feel smaller, will try to make you confused. Finally got a first film. I was 28. I was given the role of a 65-year-old man in Saransh. Shooting से 10 दिन पहले मुझे पता लगा, मेरे दोस्त ने कहा कि तेरे को फिल्म से निकाल दिया है. And this is a fact. This is why I'm not scared of anybody, because that is the power of self-made person. जब आप किसी से इस बात से नहीं डरते ना, लोग आपको इस बात से डराते हैं कि ये आपकी कमजोरी है. तो मुझे फ़ोन करके किसी ने बोला, मेरे दोस्त सुहास खांड के, उसने कहा मैं कल राजश्री प्रोडक्शन के ऑफिस में गया था और वहाँ पर मैंने सुना है कि तू मेन रोल नहीं कर रहा है, जिसकी मैं 6 महीने से रिहर्सल कर चुका था. रोज़ शिवाजी पार्क जाके बैठता था और देखता था बुजुर्ग लोगों को कैसे अपने बच्चों को खिलाते हैं. एंड आई हैड वर्कड वेरी हार्ड फॉर दैट. और एक जनवरी 1984 को फिल्म की शूटिंग शुरू होने वाली थी. 20 दिसंबर 1983 दिस फ्रेंड ऑफ माई टोल्ड मी दैट यू आर नॉट डूइंग द मेन रोल, संजीव कुमार इज डूइंग द मेन रोल. आई वॉज हॉरिफाइड बिकॉज आई वॉज गोइंग थ्रू वर्स्ट पीरियड ऑफ माई लाइफ. Humiliation, lack of dignity. It was a burst. I mean, I was an educated gold medalist from the National School of Drama. So I called up Mr. Bhatt
एंड आई सेड भट साहब मैंने ये एक अफवाह सुनी है कि इतना लोग बकवास करते हैं कि मैंने सुना कि मैं ये रोल नहीं कर रहा हूँ. भट साहब बड़े कैजुअली बोले हाँ अनुपम और राजश्री पीपल वॉन्ट एस्टैब्लिश्ड एक्टर दे आर नॉट टेकिंग ए न्यू कमर सो डोंट वरी डू यू डू द अदर ओल्ड मैन्स रोल ओके बाय. सो देन आई थॉट दिस इज एन अमेजिंग अनबिलीवेबल इंडस्ट्री दैट आई एम मेड टू फील दैट एंड ही सो कैजुअल अबाउट इट. इनफैक्ट आई जस्ट वेंट टू हिज हाउस दिस लास्ट नाइट. सो मैंने कहा कि मैं इस शहर को छोड़ देता हूँ. दिस सिटी डज नॉट डिजर्व मी. आई विल गो बैक. आई विल बिकम अ टीचर. आई विल बिकम इन लखनऊ इन शिमला और इन दिल्ली बट आई विल लीव दिस सिटी. बट नाउ आई सेड नाउ आई कैन टेल हिम व्हाट आई थिंक ऑफ हिम बिकॉज माई ग्रैंड फादर यूज टू से ऑलवेज दैट इफ यू वॉन्ट टू बी इक्वल विद एनीबडी इन द वर्ल्ड जस्ट डोंट एक्सपेक्ट एनीथिंग फ्रॉम द अदर पर्सन. If I don't expect anything from, if I'm not expecting anything from you, sir, then we are equals, na? तो मेरे को सडनली इस बात से पावर का एहसास हुआ. मैंने टैक्सी में अपना सारा सामान रखा. होल्ड ऑल होते थे उन दिनों, वो बिस्तर लगा के और ट्रंक रखा अपना और मैं पहुँच गया भट्ट साहब को बताने कि what do I actually think of him. On my way to VT station. On the 21st of December 1983. So lift was not working. He was on the 6th floor. Green Acre, I still remember, Pali Hill. But aadmi ko jab bahut gussa aata hai na, to bahut shakti milti hai. To main lift mein gaya, maine darwaza khola, Bhatt saab ko laga. Unhone kaha, this is fantastic, you are taking, this is a sportsman spirit. I'm glad you are doing the other old man's role. Maine kaha, Bhatt saab, ek minute rukiye. I took him to his window. I said, wo taxi dekh rahe hai. Isme mera sara saman pada hai. मैं जा रहा हूँ शहर को जाके. पर जाने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आप दुनिया के सबसे बड़े फ्रॉड हैं. मतलब दिस इज तो वेरी माइल्ड वर्जन ऑफ लैंग्वेज आई एम टॉकिंग टू यू. दिस इज द माइल्डेस्ट. सब बोल रहा था, मतलब जो भी मुंह में आ रहा था. बट आई वॉज क्राइंग ऑल्सो. आई वॉज डेस्परेट. आई वॉज हॉरिफाइड. और फिर मेरे को जब कोई फाइनली एक गुस्से में एक क्लाइमैक्स की लाइन मिलनी बहुत ज़रूरी होती है. ये अब कोई क्लाइमैक्स की लाइन नहीं मिल रही थी. जब मुझे कुछ नहीं मिला तो मैंने कहा, और भट्ट साहब आप सच्चाई पे फिल्म बना रहे हैं, आप में खुद में सच्चाई नहीं है, आप कैसे ये फिल्म बना सकते हैं सारांश? आपकी फिल्म तो झूठी है. और अब लाइन नहीं मिल रही कोई कमाल की. और आपकी फिल्म झूठी है और मैं आपको बताना चाहता हूँ, मैं एक ब्राह्मण हूँ, मैं आपको श्राप देता हूँ. तो मैंने भट्ट साहब को पकड़ी, क्या बोला. आई वॉज हाउलिंग. आई वॉज डेस्परेट. आई वॉज सो सैड. आई वॉज सो डिसअपॉइंटेड, सो हर्ट, सो डिजेक्टेड. बट मैं अब तो मैं हंसते हुए बोल रहा हूँ, बट उससे और मैं बोल के श्राप देता हूँ. और मुझे लग रहा था यहाँ से कुछ निकल जाए जरा वो चिंगारियाँ मिंगारियाँ, तो मज़ा आ जाए, यहीं पर भस्म हो जाए. मैं फिर 9-6 सीढ़ियाँ उतरा और मैं टैक्सी में बैठा और भट्ट साहब ऊपर से चिल्लाया, अरे ऊपर आ, ऊपर आ, अरे ऊपर आ. फिर मैं चढ़ा सीढ़ियाँ, वो आया और मैं ऊपर गया. उन्होंने फ़ोन उठाया और राजश्री में फ़ोन किया. उन्होंने कहा, ये फिल्म तो मैं अनुपम खेर के साथ ही बनाऊँगा. एंड एज दे से रेस्ट इज़ हिस्ट्री. सो नहीं नहीं, मैं कुछ नहीं जानता. तांबे चौंतीस साल से दोस्तों 515 फिल्में करने के बाद याद ही बाहर जाना चाहता है. So, thank you. All the best. Go, okay, I'll, इनकी दुकान दूसरी जगह लगने वाली. जाओ, यहाँ की फोटो हो गई. आई कैन अंडरस्टैंड. ओके दादा, थैंक यू. ऑल अप. नहीं नहीं, आई अंडरस्टैंड. नहीं नहीं, जाओ भी हटो. तांबे जी, आपके फोटोग्राफ मुझे मिले, मुझे अच्छा लगा. सो वॉट आई एम एक्चुअली ट्राइंग टू सर्वाइव दिस होल, दिस हैज नथिंग टू डू विद, बिकॉज मुझे आपने बड़ा इंटेलिजेंट बनाया आज. मुझे पता ही नहीं था कि मैं इस तरह की अच्छी बातें करता हूँ. नो सीरियसली, दिस इज व्हाट माय आई थिंक स्ट्रेंथ इज, दैट आई नेवर रियलाइज दैट मैंने इनको मैंने ये जरूर पता था कि जब इन्होंने फिल्म कंप्लीट की तो मैंने कहा, विवेक ने के साथ मैंने पहले काम किया है, मेरी कंपनी में काम करते थे, इनकी बाकी फिल्में देखी हैं, बट ये फिल्म इसने
यहाँ से निकली है इस फिल्म के बाद ये एज ए पर्सन चेंज हो जाएगा. बिकॉज दैट इंसिडेंट ऑफ श्राप चेंज्ड मी, इट ऑल्सो मेड मी रियलाइज कि आपकी जिंदगी में कभी भी कोई भी आपको निकाल सकता है किसी चक्कर में. द अदर डिसइल्यूजनमेंट, बिगेस्ट डिसइल्यूजनमेंट केम इन द फॉर्म ऑफ इंडिया अगेंस्ट करप्शन. इंडिया अगेंस्ट करप्शन, अगेन आई सेड हिंदुस्तान के बारे में बात हो रही है. हिंदुस्तान के बारे में पहली बार कुछ ऐसी बात हो रही है जिसमें लोग इकट्ठे हो रहे हैं हज़ारों की तादाद में. आई वाज शूटिंग इन पुणे. आई नेवर न्यू हु मनीष सिसोदिया वाज, हु अरविंद केजरीवाल वाज, हु, आई ओनली न्यू अन्ना हजारे. और मैंने उनको खुद फ़ोन करके बोला मैं इस मूवमेंट को ज्वाइन करना चाहता हूँ बिकॉज ये हिंदुस्तान के बारे में है और हिंदुस्तान की एक सर्टन ब्रीड के बारे में है. सो मैं गया और मैंने वहाँ पर स्पीच दी और मैंने बोला और मुझे लगा कि बड़ा अच्छा है और कितनी बातें हो रही हैं. And it turned out to be so disappointing. It was so disappointing. The biggest disappointment, one of my biggest disappointment, is the outcome of India Against Corruption. No. Look, I see the pictures of Arvind Kejriwal lying down in some office. I feel how the majority of youth of India was conned by these certain people. How means I don't have, मुझे मैंने अभी और 500 फिल्म करूँगा मगर मुझे किसी से डरने की, जब आप सच बोलते हैं ना तो आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है. यू सी वाई दिस बुक इज़ इम्पॉर्टेंट टूडे, नॉट बिकॉज इट्स एंड आई रिप्रेजेंट हिंदी सिनेमा बॉलीवुड. सो टू से दैट बॉलीवुड में ऐसा बात नहीं, मैं भी बॉलीवुड की बात करता हूँ, ये भी बॉलीवुड फिल्में बनाते हैं. सो वी आर नॉट डिफरेंट. सो देर इज़ अ वेरी strong power in Bollywood. The Hindi cinema has a great power and I am a complete Hindi film actor. So I don't agree with this that Bollywood does not do things. I'm a part of people that if they listen to me, if I talk about it, that's because I am part of it. So I'm very proud to be part of it. Why is this book important? But again, there is a scenario going on where it is, you are made to get confused. Aapko लोग आजकल के ज़माने में आपके किचन में घुसाए हैं, आपको क्या खाना चाहिए, आपको क्या नहीं खाना चाहिए. व्हेन आई स्टार्टेड स्पीकिंग अबाउट 2 years बैक अबाउट इंडिया एंड अबाउट, आज सेना के बारे में बात करो, लोग कहते हैं ऐसा क्या होता है सेना के बारे में, क्या वो अपना काम कर रहे हैं. मतलब कैन यू इमेजिन, इससे ज़्यादा शर्मनाक बात क्या हो सकती है. देर इज़ अ